हेलो गाइस, आज हम लोग करने वाले हैं बजाज का इंडक्शन का अनबॉक्सिंग। और आज हम लोग आपको बताएंगे कि ये आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे डिब्बा हमारा खुल रहा है। जब तक आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट भी कर दीजिएगा कि आपको अगला वीडियो किस पे चाहिए, किस चीज़ का अनबॉक्सिंग करना चाहिए। और यहाँ पे हमारा डिब्बा खुल चुका है। अभी हम टेप हटा लेते हैं सब। जब तक आप जल्दी से लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं डब्बा खुलने के बाद। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. यहाँ पे हमारा खुल गया है डब्बा। अब हम आपको इस पे पानी चढ़ा के देखेंगे कि ये कैसे काम करता है। और हाँ, इसमें बटन नहीं है। ये इंडक्शन के तरह है लेकिन इंडक्शन नहीं है। तो अगर आपको लेना है तो फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा ये। और हाँ गाइस, आपको पहले बता देते हैं कि इस पे पहले पानी आप मत चढ़ाइएगा, कुछ मत चढ़ाइएगा। पहले इसको 1-2 घंटे तक ऐसे ही प्लग लगाकर स्विच ऑन कर छोड़ दीजिएगा, क्योंकि इसके ऊपर वाला पेंट जब तक नहीं जलता है तब तक ये अच्छा से गर्म नहीं करता है। और वहाँ पे रहिएगा मत, क्या है कि वहाँ पे बहुत अजीब तरह का स्मेल आता है। तो चलिए, आज का वीडियो इतना ही था। मिलते हैं अगले वीडियो में। गुड।